दोस्तों, जब भी हम कोई वीडियो बनाते हैं उस वीडियो में साउंड इफेक्ट नहीं डालेंगे तो वो वीडियो हमें बकवास लगने लग जाएगी। बिना साउंड इफेक्ट के कोई वीडियो ही नहीं देखता, उसको उतना मज़ा नहीं आता जितना मज़ा साउंड इफेक्ट के वीडियो में आता है। इसीलिए वो वीडियो छोड़ेगा और दूसरी वीडियो देखने लग जाएगा। तो आपको कुछ साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करूँगा। साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री हैं। इस साउंड इफेक्ट को आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हो।